लिखने के लिए यूज़ होती है। ठीक है, मैंने गज़ल का एक नया यूज़ किया है। ठीक है, हमारी जनरेशन बहुत कंफ्यूज रहती है अबाउट भगवान गॉड के बारे में, तो उसी को थोड़ा सिंप्लीफाई किया है इस पोएम में। सो मैं पोएम सुनाता हूँ। ईश्वर को ना मान सके तो कुदरत को पहचान, ईश्वर को ना मान सके तो कुदरत को पहचान, रंग बिरंगे फूल तेरे तेरी है ये सुबह शाम, ईश्वर को ना मान सके तो कुदरत को पहचान, सारा जग एक मंदिर है कण कण में बसते भगवान, सारा जग एक मंदिर है कण कण में बसते भगवान, सबसे ऊपर आकाश है अब तस दे ये अभिमान, ईश्वर को ना मान सके तो कुदरत को पहचान, जो है उसको देख ले, जो है उसको देख ले, जो दिखे उसको मान, मोही सारा दुख है दुख से भरा इंसान, ईश्वर को ना मान सके तो कुदरत को पहचान, दिया जो अपना भी ले, दिया जो अपना भी ले, अब कुछ ना किसी से मांग, ना मूरत है ना सूरत है उसका ना कोई नाम, ईश्वर को ना मान सके तो कुदरत को पहचान, भविष्य अतीत भी है, भविष्य और अतीत भी है अतः सबसे बड़ा वर्तमान, भविष्य और अतीत भी है अतः सबसे बड़ा वर्तमान, पत्ता पत्ता सीख देता, पत्ता पत्ता सीख देता एक आशीर्वाद ये जीवन दान, ईश्वर को ना मान सके तो कुदरत को पहचान। गांधी जी की एक बुक है, महात्मा गांधी की एक बुक है माय एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ, तो मैंने भी कुछ एक्सपेरिमेंट किए हैं विद ट्रूथ, सो दिस इज माय एक्सपीरियंस विद ट्रूथ। ऐसे अपने स्ट्रगल के बाद सब पूछते हैं कि व्हाट इज़ योर अर्निंग, कि आपकी अर्निंग क्या है, तो मेरा आंसर होता है कि भाई मेरी अर्निंग ये है कि अब आफ्टर 25 ईयर्स आई डोंट नीड टू लाई टू एनीवन अबाउट एनीथिंग, अब मुझे किसी से झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, आई कैन से ट्रूथ फेयरली। सो उस चीज़ की इम्पोर्टेंस लिखी है मैंने, व्हाट इज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ ट्रूथ। मैं सच की कीमत पूछने चला था बाजारे दुनिया में, मैं सच की कीमत पूछने चला था बाजारे दुनिया में, मायूसी हुई जब कोई खरीदार ही ना मिला, किसी से पूछा कहाँ सच बिकता है, मैं सच की कीमत पूछने चला था बाजारे दुनिया में, मायूसी हुई जब कोई खरीदार ही ना मिला, किसी से पूछा कहाँ सच बिकता है, हैरान होके उसने बोला क्या सच आज भी मिलता है, जिसे मैं दौलत समझता था मालूम हुआ वो रेत की पोटली थी, जिसे मैं दौलत समझता था मालूम हुआ वो रेत की पोटली थी, अब सवाल ये हुआ फिर मैं क्यों सच का दीवाना था, जब जवाब शहरे दुनिया में ना मिला तो मैं मन के मंदिर में गया, सुना था खुदा बसते हैं मन में, मैं भी सब छोड़ चला मोह माया जग में, रास्ता मुश्किल था बात सबर की थी और दाव पर भी जीवन भर की पूंजी लगी थी, सच को बच्चों की तरह पाला था मैंने, कई बार लूटने से बचाया था मैंने, मुझे कोई सिला चाहिए था अपने ख्याल का, जवाब चाहिए था अपने हर सवाल का, पूछा मैंने मन के खालीपन से, कई तीर चलाए उस घोर अंधेरे में, आखिर सच की कीमत क्या है, आज क्यों सच का नाम बुरा है, झूठ अगर मीठा है तो सच क्यों कड़वा है, सच बोलने पे सजा झूठ में मजा, आखिर चाहती क्या है ये दुनिया, कुछ रोज गुजारे तो सवालों का तूफान थमने लगा, अंधेरा भी जगमगाने लगा, मेरे अंदर मैं था और पूरी दुनिया थी, जमीन भी थी आसमान भी था, तुम भी थे और जहान भी था, मगर कुछ अलग था, सब कुछ मेरे अंदर था मगर फिर भी मेरा कुछ ना था, गुड़ियों का खेल जैसा था और मैं देखने आया बच्चे सा था, एक शांति थी एक चैन सा था, दुनिया वही थी मगर मैं बदला बदला सा था, यही जीवन था यही सच था और यहाँ तक पहुँचने का रास्ता भी सच था, सच की कीमत ना थी, सच तो बस एक रास्ता था,
जिस पे चल के हमें जीवन मिलेगा और फिर कीचड़ में भी कमल खिलेगा. दिस इज ट्रू. एक लास्ट गजल है, छोटी सी, चार पांच शेर है, वो सुनाता हूँ. ये दूसरे जन्म की है, अभी तक थोड़ा सीरियस था, ये दूसरे जन्म. एक्चुअली आई एम ए राइटर, आई एम ऑथर ऑफ 4 बुक्स टिल नाउ. हाँ, तो अब नहीं, संजीदा नहीं, अब थोड़ा चेंज हुआ है. जब से मैं बदनाम हो गया, जब से मैं बदनाम हो गया, ये खेल आसान हो गया. जब से मैं बदनाम हो गया, ये खेल आसान हो गया. फरिश्तों से दोस्ती ख़त्म, फरिश्तों से दोस्ती ख़त्म, मैं फिर से इंसान हो गया. दुनिया से नाता तोड़कर, दुनिया से नाता तोड़कर, मैं दुनिया का मेहमान हो गया. जब से मैं बदनाम हो गया, ये खेल आसान हो गया. जाने क्यों हुई तुमसे आंखें चार, जाने क्यों हुई तुमसे आंखें चार, भगवान भी कमबख्त शैतान हो गया. किसी और को समझाने चला था, किसी और को समझाने चला था, अब खुद से ही अनजान हो गया. जैसा तू सोचता हो वैसा ही हो, जैसा तू सोचता हो वैसा ही हो, तू कब से भगवान हो गया. ऐसा क्या था मोहब्बत में, ऐसा क्या था मोहब्बत में, क्यों ये मौत का सामान हो गया. अपनों की चिता पर हाथ सेकता है, अपनों की चिता पर हाथ सेकता है, जमाना कितना हैवान हो गया. परेशान दुनिया को देखकर, परेशान दुनिया को देखकर, अनुज क्यों तू परेशान हो गया. जब से मैं बदनाम हो गया, ये खेल आसान हो गया. थैंक यू.